एक दफा का जिक्र है, धूप वाले जंगल के किनारे एक नर्म सब्ज घास के मैदान में बर्फानी नाम की एक सफेद बली और फुल्फी नाम का एक सफेद खरगोश रहता था। वो बेहतरीन दोस्त थे। हर सुबह वो एक साथ खेलते, तितलियों का पीछा करते, फूलों पर छलांग लगाते और एक दूसरे को मुज़हका खेज कहानियां सुनाते। एक रोशन सुबह जैसे ही सूरज ने आसमान को सुनहरी रंग दिया, फुल्फी ने हुआ को सूंघकर कहा, बर्फानी, क्या आपको इसकी खुशबू आ रही है? कुछ मीठी है। बर्फी ने अपनी सरगोशियां हिलाएं और सर हिलाया। मम, इससे सेब की बो आ रही है। लिहाजा वो मीठे फल की खुशबू के बाद लंबे लंबे घास से होते हुए पंजे और पंजे एक साथ चले गए। थोड़ी देर चलने के बाद वो एक खूबसूरत सेब के दरख्त के पास पहुंचे जो घास के मैदान के बीच में फखर से खड़ा था। इसकी शाखें सुर्ख चमकदार सेबों से भारी थीं जो सूरज की रोशनी में चमकते थे। फुल्फी की आंखें चमक उठीं। चुल्लू कुछ खाते हैं, उन्होंने कहा। बर्फीली हंसी, लेकिन कैसे? सेब इतने ऊंचे हैं। फड़फड़ाहट ने एक लम्हे के लिए सोचा। फिर उसने कहा, तुम दरख्त पर चढ़ जाओ और जब वो गिरेंगे तो मैं उनको पकड़ लूंगा। चुनांचे बर्फानी एक होशियार बली होने के नाते खूबसूरती से दरख्त पर चढ़ गई। इसने अपना पंजा बढ़ाया और आहिस्ता से एक सेब, फिर दूसरा और दूसरा नीचे गिराया। फुल्फी ने उन्हें एहतियात से पकड़ा, एक एक करके। उसके नर्म पंजों ने उन्हें जमीन को छूने से रोका। जब उनके पास काफी हो गया तो बर्फानी इसके साथ नीचे कूद गए। वो सेब के दरख्त के साए में बैठकर खाने लगे। सेब किरकिरा, रसीली और इतने लजीज थे कि वो मुस्कुराना नहीं रोक सकते थे। अब तक के बेहतरीन सेब, फुल्फी ने कहा, इसका मुंह भरा हुआ है। अब तक का बेहतरीन दिन। बर्फीली हंसी अपने पंजे से सेब के रस का एक कतरा चाट रही थी। अपनी दावत के बाद वो नरम घास पर लेटते हैं, भरे और खुश होते हैं। हल्की हवा ने पत्तों को झंझोड़ दिया और बादल सस्ती से उनके ऊपर से उड़ गए। बर्फी ने सरगोशी की, फुल्फी, मुझे खुशी है कि हम दोस्त हैं। फुल्फी ने मुस्कुराकर कहा, मैं भी। मुहिम जोई जब शेयर की जाती है तो मीठी होती है। और जैसे ही सूरज सुनहरी पहाड़ियों के पीछे गुरूब होने लगा, सफेद बली और सफेद खरगोश ने अपनी आंखें बंद कर ले, एक साथ मजीद मुहिम जोई का ख्वाब देख। एक रोशन सुबह एक गहरे सब्ज जंगल में एक नन्ही चींटी जमीन के साथ ढलती है। सूरज की किरणें पत्तों से रक्स करती थी और जंगल का फर्श फूलों और ताजा घास की खुशबू से भर जाता था। छोटी चींटी अपने घोंसले में वापस लेने के लिए खुराक की तलाश में थी। वो टहनियां ऊपर और नीचे भागती, पत्थरों पर चढ़ती और गिरे पत्तों के नीचे झांकती। अचानक इसकी छोटी सी आंखों ने एक दरख्त की जड़ के पास कुछ चमकदार और सुनहरी पौड़ा देखा। वो जल्दी से करीब पहुंची और उसकी हैरत में ये रोटी का एक बहुत बड़ा टुकड़ा था। वो इससे तकरीबन 100 गुना बड़ा था। चींटी का दिल खुशी से फड़क उठा। ये पूरे घोंसले के लिए काफी होगा, इसने फख्र से कहा। लेकिन चैलेंज अभी शुरू हुआ था। रोटी भारी थी, बहुत भारी। छोटी चींटी ने इसे उठाने की कोशिश की, लेकिन वो हल नहीं सकी। इसने अपनी पूरी ताकत से उसे धकेल दिया। ये नहीं झुका। फिर भी उसने हिम्मत नहीं हारी। थोड़ा थोड़ा करके उसने छोटे छोटे टुकड़ों को तोड़ा और उन्हें वापस अपने घोंसले की तरफ ले जाने लगी। सफर तवील और रुकावटों से भरा हुआ था। इसे गीली मिट्टी का एक टुकड़ा अबूर करना था, छोटे कंकरों पर चढ़ना था और दरख्तों से ऊंचे घास के ब्लेडों के दरमियान निचोड़ना था। जब भी वो थकावट महसूस करती थी, वो अपने आप से सरगोशी करती थी, मैं ये कर सकती हूँ। मेरे दोस्त इंतजार कर रहे हैं। कई दौरों के बाद वो बिलाखिर रोटी का आखिरी टुकड़ा अपने घोंसले में मुंतकिल करने में कामयाब हो गई। बाकी तमाम चींटियां इसके अर्द गिर्द जमा हो गईं, खुश हो रही थीं और खाने को अंदर से साफ सुथरा बंदोबस्त करने में उसकी मदद कर रही थी। इस शाम जैसे ही सूरज गुरूब हुआ और सितारे चमकने लगे,
चींटियों ने मिलकर खाना खाया। उन्होंने मजेदार रोटी के साथ उन बीजों, अनाजों और फलों के टुकड़ों का भी लुत्फ उठाया जो उन्होंने पहले जमा किए थे। छोटी चींटी फख्र से मुस्कुराई, इसकी मेहनत और लगन ने सबको पा लिया था। इस दिन से वो जंगल की सबसे ज्यादा मेहनती चींटी के तौर पर मशहूर हो गई, बड़े दिल की छोटी हीरो।